गाइस आज हम करने वाले हैं बोट स्टोन 350 प्रो की अनबॉक्सिंग, जो कि बोट की तरफ से आता है। ये एकदम बढ़िया स्पीकर है जो कि बोट की तरफ से आता है। आजकल ये टॉप मोस्ट सेलिंग में चल रहा है और मैंने इसको फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। आप भी खरीद सकते हो इसको फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन से। अमेज़ोन पे आपको मिलेगा 352 प्रो के नाम से और फ्लिपकार्ट पे 350 प्रो के नाम से। मैंने फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है ये। मैं आपको दिखाता हूँ एक बार इनके नेम्स कैसे हैं। देख सकते हो अमेज़ोन पे 1599 रुपीज़ का ही है और जो फ्लिपकार्ट पे आपको मिलेगा 350 प्रो वो उसकी भी सेम स्पेसिफिकेशंस होगी। जो उसमें लिखा हुआ है 5.3 ब्लूटूथ वर्जन मिलेगा, इसमें ऑक्सपोर्ट IPX5 की रेटिंग टाइप सी वगैरह वो भी सब आपको उसमें मिलेगा। और ये कुछ ऐसा दिखता है, देखो अभी मैं आपको खोल के भी दिखाऊंगा। ऐसा ही ये कुछ बोट का आता है ये। सो गाइज ये रहा फ्लिपकार्ट पे बोट स्टोन 350 प्रो। यहाँ पे मिल जाता है 1799 का और वहाँ पे था 1600 का और मीन्स यहाँ पे 1800 का। और यहाँ पे IPX5 रेटिंग सेम स्पेक है। TWS फीचर 14 वॉट का आउटपुट मिल जाता है और यहाँ पे आपको ये कलर्स मिल जाते हैं इसमें। और ये ऐसा कुछ दिखता है ये बोट का स्पीकर। इसके बटन से मैं अभी खोल के भी दिखाऊंगा आपको। ये ऐसी RGB लाइट है इसकी। अब इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ बढ़ते हैं। ये है बोट स्टोन 350 प्रो। 14 वॉट बोट सिग्नेचर साउंड है इसमें और डायनामिक RGB लाइट डिज़ाइन जैसा आपको दिख रहा है बाहर से। और ऐसा कुछ इसका ये बॉक्स है। बोट दिस इज नॉट स्पॉन्सर्ड बाय बोट। और ऐसा कुछ बैक स्पैक लिखी हुई है पीछे। ब्लूटूथ 5.3 है इसमें और आपको 12 आवर्स का बैकअप मिल जाता है अप टू 60% वॉल्यूम एंड स्वेट प्रूफ IPX5 रेटिंग। स्वेट रेजिस्टेंस है ये। बिल्ड इन माइक है, मैं आपको माइक भी दिखाऊंगा इसका कैसा है। और इसमें टाइप सी चार्जिंग मिल जाएगा और इसमें आप इसको चला के सकते हो, ब्लूटूथ से चला सकते हो कनेक्ट करके। ऑक्स केबल है इसके साथ और इसमें TF कार्ड लग जाएगा। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ से इसके बॉक्स को खोलते हैं। ये हमने खोल दिया है बॉक्स। यहाँ पे इसकी प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे एक थर्माकोल मिलती है हमें। इसको निकालते हैं। यहाँ पे ये पॉलीथीन के अंदर मिलेगा हमें। ये कुछ स्पीकर आता है ऐसा हमारा, आप देख सकते हो बोट। दिस इज हाउ दिस लुकिंग। बोट हेज बटन्स। यहाँ पे बटन है। इसमें पहला मोड का बटन है, दूसरा आवाज़ कम तेज का और फिर है आपका अगर आपको गाने आगे पीछे करना है रोकना है तो उसका बटन है। फिर पावर ऑफ का ऑन का। अब इसको कनेक्ट करके दिखाते हैं कैसा है इसकी आवाज़। और इसके अंदर आपको एक ऑक्स केबल ये भी मिल जाता है और वारंटी कार्ड वगैरह भी है इसके अंदर। वारंटी कार्ड, मैनुअल कार्ड वगैरह। इसको खोलेंगे। पहले आती है हम पे ये ऑक्स केबल जो कि इसमें लग के फ़ोन में लगेगी। आजकल के तो वैसे जो डिवाइसेस आते हैं उसमें ऑक्स केबल लगती नहीं है, पर इन लोगों ने दे रखी है। वैसे ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाता है। और फिर है आपकी C टाइप केबल चार्जिंग के लिए। ये इसका चार्जिंग सॉकेट टाइप सी लग जाता है इसमें। यहाँ पे ऑक्स लगेगी, यहाँ पे TF कार्ड लगेगा और ये रीसेट का जो आपको छेद सा दिख रहा है यहाँ पे रीसेट का ये बटन है। और हम इसको रीसेट इस पिन से करेंगे जो इसके अंदर पिन दे रखी है इन लोगों ने। ये पिन, ये है स्पीकर। अब इसको ऑन करते हैं, इसकी आवाज़ सुनते हैं एक बार। इस बटन को, जो बटन दे रखा है सबसे ऊपर, इसको दबा के रखना है तो स्टार्ट हो जाएगा ये।
You've plugged into Nirvana. Bluetooth mode. ये सी RGB मोड्स हैं। पहला मोड ये है, फिर दूसरा, 5 मोड है इसमें टोटल। आपको दिखाता हूँ। ये पहला मोड है इसका, ये दूसरा, फिर ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। इसका साउंड टेस्ट करते हैं। इसकी फुल आवाज़ सुनेंगे हम सीधा। यहाँ से हम सुनते हैं। चलो, When I'm scared, I send a flare and you're here in a flash. When I ask, oh dear love, where did we come from? You say that like a song. I had the will and mission, but the wrong. ਔਰ ਪੂਰਾ ਬੇਬੀ ਹਾਏ ਬੇਬੀ ਤੂੰ ਭਾਵੇਂ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਕਦੇ ਕਦੇ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ tell me ਤੈਨੂੰ ਸੂਟ ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਲਿਆ ਜੇ ਪਾ ਲਏਂਗੀ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦੇ अब इसकी 100% वॉल्यूम करते हैं। अब 100% वॉल्यूम हो चुकी है। मैं आपको बेस भी टेस्ट कराऊंगा इसका। ਫਿਰਦਾ ਸਭ ਨੂੰ ਧੱਕੀ ਦੀ ਬੰਦੀ ਕੇ ਫੋਲੀ ਵਰਕੇ ਲੈ ਜਮੀ ਗਿਆਨ ਵੀ ਬਾਕੂਲੇ ਖੜ ਕੇ ਗਲੀਆਂ ਦੀ। ये एक अच्छा स्पीकर है। अगर आप ख़रीदना चाहो तो इसे ख़रीद सकते हो फ्लिपकार्ट से या अमेज़ोन से। फ्लिपकार्ट पे आपको 1800 का पड़ेगा ये, और अमेज़ोन पे पड़ेगा आपको 1600 का। अराउंड 200 रुपीज़ का डिफरेंस है। तो आप इसको ख़रीद सकते हो। बिल्कुल मैं रिकमेंड करता हूँ। आपको इतनी अच्छी आवाज़ पता ही नहीं चली होगी इसकी माइक में। अगर आप इसको ऐसे सुनोगे रियल में
तो ये बहुत अच्छा साउंड करता है। इसका बेस देखो, पूरा दफ्ता है, ये देखना। इसका जो बेस लवर है वो इसको ज़रूर ख़रीदना। इसमें मतलब बेस तो भर भर के है। और मैंने आपको अभी आउटडोर का भी साउंड दिखाया, उसको भी आप बताना कैसा है, और इंडोर का भी दिखाया। आपको माइक में इतना पता ही नहीं चल रहा होगा कि कैसी आवाज़ है। मतलब ऐसे रियल में आप भी दुकान में जाना, बोट के स्पीकर तो इजी है मिलना दुकान पे आजकल, और कोई मिलते ही नहीं, पर बोट के ज़रूर है मिल जाते हैं। तो आप एक बार दुकान में जाके देखना बोट का 350 प्रो, इसकी आवाज़ सुनना एक बार आप, इसके फंक्शंस देखना कितना अच्छे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ एक और बार। जैसे ये ब्लूटूथ 5.3 है, ये अप टू 12 आवर का बैकअप है इसका, 60% वॉल्यूम। मैंने इसे चार्ज भी करके देखा था, तो ये अराउंड इसको लग रहे थे 3 to 4 आवर चार्ज करने में, ठीक है टाइम। और IPX5 रेटिंग है इसकी। की माइक की टेस्टिंग करते हैं हम, और अगर आपको ये पसंद आया तो आप इसको ज़रूर ख़रीदना। सबसे बेस्ट स्पीकर लगता है मेरे को ये बोट का, अभी तक का मोस्ट सेलिंग भी है ये बोट का, और ये ज़रूर ख़रीदना आप। इसकी RGB लाइट एकदम बढ़िया लगती है, आप ज़रूर ख़रीदना इसे। अब इसकी माइक टेस्टिंग करते हैं। टेस्ट 1 2 3, हेलो माइक टेस्ट 1 2 3। सुनी होगी इसकी आवाज़ कितनी अच्छी है, क्लियर है एकदम इसकी आवाज़, मतलब कॉलिंग में भी अच्छी होगी इसकी आवाज़। तो आप ये ज़रूर ख़रीदना, बाय लिंक नीचे मिल जाएगा आपको। थैंक यू फॉर वॉचिंग।